Hello everyone, welcome to the YouTube channel Botany for All. In our today's video, we are going to discuss about a topic that is the translocation of photoassimilates or the food via phloem tissue. So the word photoassimilates represents the product of photosynthesis, and that is mainly the food or the glucose. The process of photosynthesis takes place in the leaves. Mainly leaves mein jo hai photosynthesis hota hai because the mesophyll cells of the leaves are photosynthetic. So whatever be the product, that is the glucose or any other form of the glucose, that is being translocated to the other parts of plant as well. So food jitna bhi synthesized hua hai wo other parts mein transport karega through a tissue, that is phloem. Do vascular tissues hote hain mainly plant mein, phloem and xylem. Xylem ka jo sap hai wo contain karta hai water and minerals. Water and minerals are mainly transported through the phloem, and organic substances, mainly the food or the photoassimilates that we are calling, which are the product of photosynthesis. The food is mainly transported through the phloem, or in the phloem, mainly the food is transported. So what are some things that are transported by the phloem? Mainly the food that is synthesized by the photosynthesis. Although the food is transported in the form of sucrose, not the glucose, but the photoassimilates is mainly glucose. Glucose is converted into the sucrose. Other than that, other organic substances, like amino acids, a few organic ions or the organic minerals, hormones, majorly or primarily hormones are transported by the phloem. In some cases, or some special hormones are also transported by the xylem as well, but mainly the hormones are organic substances which are transported through the phloem. So these are some substances which can be transferred by the phloem, but mainly the phloem sap, whatever be transported inside the phloem, is contained of 80% of sucrose mainly. Main content sucrose hi hota hai phloem sap ka, uske alawa amino acid, organic ions ya kuch aur organic substances bhi ho sakte hain in the phloem sap. So phloem is mainly responsible for the translocation of food, that is the glucose, or that can be transported in the form of sucrose. Why sucrose? Because glucose is a reducing sugar. Since it is a reducing sugar, it is highly active. So it could react in between or in the intermediary cells. Suppose any organ wants food, so that organ might not reach the glucose because it is highly active. So it may react with the some other kind of the cells or intermediate products. So the food is translocated in the form of sucrose, which is a non-reducing sugar, which is not dissolved inside the water, or it is not active. That is why the food is transported in the form of a disaccharide, that is sucrose. So photoassimilates are stored in the form of starch, whereas translocated in the form of sucrose. So glucose is converted into the sucrose by its isomer fructose. Glucose plus fructose combinedly form a disaccharide, that is the sucrose. So these are some things which can be transported through the phloem. Food ke alawa bhi kuch cheeze jo hai phloem mein transport kar sakti hain. Mainly organic substances ke liye phloem hi responsible hota hai. So phloem ka ek pura jo hai phloem tissue ka ek network hota hai plant ke andar. I am drawing a suppose network. These are the stem, the roots, in the branches as well, and in the leaves as well. In the roots, stem, branches, and leaf. So there is a complete network of the phloem inside the plant. Pure hi plant mein ek network hota hai, which is connected from root to upper parts like the leaves. The food is synthesized in the leaves, mainly in the mesophyll cells. Yahan mesophyll cells mein food synthesized hota hai. That food will be transported first to the phloem.
क्योंकि फ्लोएम का एक नेटवर्क है, तो फ्लोएम तक फूड जो होगा ट्रांसपोर्ट होगा फ्रॉम मेसोफिल सेल्स. सो दैट फूड वंस लोडेड इन द फ्लोएम, एक बार जब फ्लोएम में लोड हो जाएगा उसके बाद फूड का ट्रांसपोर्ट होना अदर प्लेसेस पर कहलाता है ट्रांसलोकेशन. ओके, ट्रांसलोकेशन होगा फूड का फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, मेनली फ्रॉम द लीफ टू द अदर पार्ट्स, बिकॉज द अदर पार्ट्स आर नॉट एबल टू सिंथेसाइज द फूड, दैट्स व्हाई दे आर इन अ रिक्वायरमेंट ऑफ फूड, दे रिक्वायर फूड, दिस इज द सोर्स ऑफ फूड. The food where synthesized, the place is called source, and where the food is required, that place is called sink. That we will discuss later. Source sink concept we will also discuss later, and what is loading and unloading, that also we are going to discuss. So the main concern is that the phloem transport is bidirectional. Phloem which translocate organic substances and mainly the food having a network inside a complete plant, and the transport in the phloem is bidirectional. Mainly it is towards downward direction, but sometime it is also upward. If we compare it with the xylem transport, the xylem transport was only unidirectional, that is from downward to upward, from root to the leaf via stem. Kabhi bhi aisa nahi hota ki water jo hai, rainy water ya any kind of the water will transport from leaf to the root. So the transport of xylem was only unidirectional, whereas the transport of phloem is bidirectional. One is the most common, that is the downward direction. जितना भी food leaf में बनता है वो via branches and stem reaches up to the root, that is the downward direction. But sometimes or in special cases, the transport of food is also in the upward direction. For example, during the autumn season, the deciduous trees, वो पेड़ जिनके पत्ते झड़ जाते हैं एक particular season में autumn में, उस time पर leaf नहीं होते, तो leaf are not photosynthetic. That time the food that is being stored in the root or the stem is transported upwards to the branches or the young leaves. Jo naye leaf aa rahe hote unko food pahunchta hai autumn season mein, and during the young plants, during the life cycle of the plant, when the plant is young, whenever the leaves are not mature enough to synthesize the food or do the photosynthesis, jab bhi bilkul young plant hota hai, seed se naya plant nikalta hai seedling ke through, theek hai, plumule shoot banata hai, radicals root bana rahe hote hain, us time par jab लीव्स कैपेबल नहीं है या लीव जब नहीं आए हैं, उस टाइम पर स्टोर्ड फूड जो है जितना भी एंडोस्पर्म में या कॉटिलेडंस में, दैट फूड इज ट्रांसपोर्टेड अपवर्ड. सो बोथ ऑफ द केसेस, बोथ ऑफ द डायरेक्शंस आर सीन इन द फ्लोएम ट्रांसपोर्ट, द डाउनवर्ड एज वेल एज द अपवर्ड. दैट्स व्हाई द ट्रांसपोर्ट ऑफ फ्लोएम इज सेड बाईडायरेक्शनल, व्हेयरएज द ट्रांसपोर्ट ऑफ जाइलम वाज ओनली यूनिडायरेक्शनल, दैट इज फ्रॉम डाउनवर्ड टू अपवर्ड. सो व्हाट आर सम एविडेंसेस दैट सपोर्ट दैट फूड इज ट्रांसलोकेटेड थ्रू द फ्लोएम. Phloem translocate food that was supported by several experiments. One of them was the aphid styles experiment. Another was the using isotopic carbon. And most important was the girdling experiment. Style experiment, what was observed that aphids, which are insects which are phloem sucking which are food sucking insects, so inke jo stylets hote hain jis organ ke through ye food ko suck karte hain, so food is translocated in the phloem, we know. So phloem is having food, suppose this is the food, so these stylets are inserted up to the phloem. So when observed that up to which tissue the stylets are inserted, because aphids suck the plant food, that is the sucrose, so they insert their stylets up to the phloem tissue. It means the phloem is having something which the aphids like, and that is the sucrose. So it is evidence that food is translocated in the phloem. Another is the using isotopic carbon. The CO2 which is given to the plants, that CO2 is converted ultimately into the glucose, we know. The process of photosynthesis, in the dark reaction the CO2 is fixed to form the food, that is the glucose. So the glucose or the food which is translocating inside the phloem must having the carbon from CO2. जो CO2 में कार्बन है वही कार्बन फूड के अंदर होनी चाहिए according to the photosynthesis, because this CO2 is the main source of formation of food. So if we use this CO2 as a isotope of carbon, carbon का एक isotope use किया गया. So whatever the foundations are during the phloem translocation, the sap which is translocated inside the phloem is checked for the carbon. That carbon is found to be the same isotopic carbon which we have used in the
कार्बन डाइऑक्साइड और वट एवर द कार्बन डाइऑक्साइड प्रोवाइडेड विद द आइसोटोपिक कार्बन द सेम कार्बन इज फाउंड इनसाइड द फ्लोएम सैप इट मींस द फ्लोएम सैप इज कंटेन्ड विद फूड which is prepared by the process of photosynthesis. It means phloem is the actual tissue which is translocating the photoassimilates. So this is also an experiment. Another important experiment was performed by the Malpighi, the founder of anatomy. Malpighi performed a girdling experiment to show that the photoassimilates are translocated by the phloem. What they do is, they take a plant. Suppose this is a pot and we are having a plant in this. The stem, the roots, branches, and the leaves. So anatomically, we know that a stem, if you cut the TS of a stem having epidermis, cortex, pericycle, and inside them the vascular bundles. And vascular bundles are having phloem. Okay. If you're taking a secondary growth plant, ऐसा कोई plant जिसमें secondary growth हो चुकी हो, that is very much thick. So the secondary growth is having periderm outside, that is the bark. Or we can only say periderm. Periderm also having three layers. After just the periderm, there is the secondary phloem. After the secondary phloem, there is cambium. And all other tissues inside are xylem or wood. Secondary xylem or wood. So what they do is, they take a thick plant, not a normal plant. So we won't take the primary growth. We will take the secondary growth. Okay, we will take a thick plant. Suppose this much is the thickening of a plant and here are the roots and on the upper part there will be the leaves. So since we know that during the secondary growth the phloem is present nearer to the, let me take the thinner one, yes, the phloem is present nearer to the bark because inside most of the part is secondary xylem or the wood. After the secondary xylem, there is cambium and near the cambium is the secondary phloem. Suppose this red color, I am showing the phloem, the secondary phloem. The food, the phloem is translocating the food. So in the girdling experiment, what Malpighi do is, they insert a cut. उन्होंने यहाँ पर एक cut लगाया up to phloem level or up to a certain level. Not too much, a small cut is made which dissect the phloem. Okay, that damage the phloem. ये कट लगाने से stem में या bark में कट लगा देने से phloem is intersected and the network of phloem is broken. This part of phloem is not connected to this part now because there is a cut. So this part is damaged. इतना part damage हो गया phloem का network जो है वो damage हो गया. But we remember xylem is not damaged up to this slight cut. बहुत छोटे से cut से xylem damage नहीं हुई. It means water का translocation होता जा रहा है. Water का transport हो रहा है. तो कंटिन्यूअसली वाटर मिलता रहेगा लीफ को तो लीफ हेल्दी रहेंगे एंड दे विल कीप सिंथेसाइजिंग द फूड फूड वो बनाते रहेंगे उस फूड को रूट तक पहुंचाने का काम करना था फ्लोएम को तो वो फूड फ्लोएम के थ्रू जा रहा था बट यहां पर आकर क्योंकि अब फ्लोएम में कट लग चुका तो यहां लीक हो गया फूड इट मीन्स यहां से नीचे लोअर टू दैट कट से नीचे का जितना भी प्लांट है उसको फूड मिलना बंद हो गया एंड अल्टीमेटली रूट्स को भी फूड मिलना बंद हो गया बट रूट जो है फूड नहीं मिलने से उनकी क्या हुई डेथ हो गई रूट पार्ट की डेथ हो गई आफ्टर सर्टेन टाइम कट लगाने के सर्टेन टाइम के बाद बट स्टिल पानी अभी भी चढ़ता रहा क्योंकि पैसिव ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट तो रुक जाएगा बिकॉज रूट सेल्स कैन नॉट एक्टिवली ट्रांसपोर्ट या एटीपी खर्च करके रूट सेल्स पानी नहीं ले सकते लेकिन पानी का ट्रांसपोर्ट तो मेनली क्या होता है पैसिव होता है तो अपने आप वाटर जो है वो जाता रहता है बट आफ्टर सम टाइम द अपर पार्ट ऑल्सो डाई अपर पार्ट भी डाई हो जाएगा बिकॉज जब रूट पूरी तरह से एग्जॉस्ट हो जाएंगे ड्यू टू दियर डेथ सो द पैसिव ट्रांसपोर्ट ऑल्सो स्टॉप्स और बिकॉज स्टेम इज ऑल्सो डाइड सो आफ्टर सम टाइम द पैसिव ट्रांसपोर्ट ऑल्सो स्टॉप एंड द लीफ विल ऑल्सो डाई तो इस एक्सपेरिमेंट में क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है विच पार्ट विल डाई फर्स्ट सो द रूट एंड लोअर स्टेम विल डाई फर्स्ट बिकॉज दे आर नॉट गोइंग टू गेट द फूड एंड अल्टीमेटली द एनर्जी क्योंकि फूड नहीं मिलेगा तो नीचे एनर्जी नहीं मिलेगी तो ये सारे पार्ट क्या हो जाएंगे डाई जैसे ही नीचे वाले पार्ट डाई होंगे आफ्टर फ्यू डेज द अपर पार्ट विल ऑल्सो डाई सो दिस एक्सपेरिमेंट शोज दैट द फूड इज ट्रांसलोकेटेड इन द फ्लोएम बिकॉज अगर जाइलम से फूड जाता तो नीचे वाले पार्ट की डेथ नहीं होती
because xylem we have not damaged. Anatomically, we know that xylem is embedded mostly in the thickness, or most thickness is acquired by the xylem. But we have just only inserted a slight cut up to the bark or up to the phloem. So that phloem is damaged, and phloem was containing the food. That's why the lower part is get damaged. This is the girdling experiment, which is the important proof for the translocation of food that is occur by the phloem itself. We know very well the phloem is the responsible tissue for the translocation of food, and the transport is bidirectional. I am quickly drawing the anatomy of phloem. Phloem is having sieve tubes. In the angiosperms, the phloem is having sieve tube, whereas in the gymnosperms, it is having sieve cells. That you can study in the concerned playlist, that is the plant anatomy, if you want to see the detailed structure of phloem tissue. It is having sieve tube cells. It is also having companion cells. They may be large up to sieve tube cells, or they may be half of the sieve tube cells. Companion cells are also called the mother cells, which support the sieve cells. It is also having parenchyma, the living parenchymas, and the fibers. Fibers are dead and long part. So one sieve tube cell, which is the main cell responsible for the translocation of food. Second are the companion cells. Third one are the parenchyma. And fourth one are the fibers. So these are the four type of cells. That's why there are many types of cells. That's why it is a complex permanent tissue, because it consists of the many types of the cell. Not like all our cells are similar. That would be a simple tissue like parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. But here our cells are different of type. That's why it is a complex permanent tissue. So food is mainly translocated in the sieve tubes in both the directions. It may be upward as well as the downward. So this is the phloem tissue, which transport the food through them, and mainly by the sieve tube cells. There are two proteins. One are the callose. This is the polysaccharide. Another are the P proteins, the phloem proteins, which helps in the transport of food. What they do is they repair the damage or sieve area in sieve tubes. कहीं पर भी लीकेज या डैमेज अगर होती है तो उसको ये क्या करते हैं, सील करते हैं, या सीव एरियाज को जहां से जो है लीकेज हो रहा है उसको ये रिपेयर करते हैं. दैट इज हाउ द पी प्रोटीन्स हेल्प्स इन द ट्रांसलोकेशन ऑफ प्रोटीन. एज वेल एज देयर इज वन पॉलीसेक्राइड दैट इज कैलोज, दैट आल्सो फॉर्म्स द, और दैट आल्सो रिपेयर्स द डैमेज एरिया और द सीव एरियाज. सो दीज टू थिंग्स, द पी प्रोटीन एंड कैलोज अ पॉलीसेक्राइड, दे आल्सो हेल्प्स इन द ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड बाय रिपेयरिंग द डैमेज और बाय रिपेयरिंग द लीकेज इनसाइड द फ्लोएम. Sink concept in the phloem translocation. See, the site of photosynthesis was the leaves. Keval leaf mein photosynthesis hota hai in the mesophyll cell. So they are the source. Whatever be the site or whatever be the organ or cells which require the food will be abbreviated as the sink. In majorly or in most common cases, the sink are stem, branches, roots, and other parts like flowers, etc. These are the most common sinks, and most common source is the leaf. So from source to sink, the source and sink. The food is translocated from source to sink, but there is one intermediate tissue, that is the phloem. Phloem ke through source se sink mein food pahunchta hai. सोर्स से फ्लोएम में फूड चले जाना इज कॉल्ड लोडिंग. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट फ्लोएम इज हैविंग अ नेटवर्क इनसाइड द प्लांट. तो लीफ के फ्लोएम में, क्योंकि सोर्स अगर लीफ है मेनली, तो लीफ के फ्लोएम में फूड लोड हो जाना इज कॉल्ड फ्लोएम लोडिंग. फिर फ्लोएम के थ्रू फूड ट्रांसलोकेट होगा डिफरेंट प्लेसेस पर, वट एवर बी द सिंक्स, जो जो सिंक है वहां पर ट्रांसलोकेट होगा. ट्रांसलोकेशन होता रहेगा और साथ ही साथ अनलोडिंग होती रहेगी. जहां जहां पर जरूरत है फूड वहां पर निकलता रहेगा, वो अनलोडिंग कहलाएगी. और जब जब ट्रांसलोकेट होता रहेगा तो वो जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट कहलाएगा उसका. तो लोडिंग जो होता है सोर्स से लीफ के फ्लोएम तक आना, ये शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट कहलाता है. जबकि ट्रांसलोकेशन जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट कहलाता है.
मेजरली सोर्स लीफ होते हैं, सिंक स्टेम या रूट्स होते हैं, बट कभी कभी ऐसा उल्टा भी हो सकता है क्योंकि मैंने बताया बाई डायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट होता है फ्लोएम का, सो समटाइम्स द लीफ ऑल्सो बिकम्स द सिंक. अगर कोई स्टोर्ड रूट या स्टेम है, स्टोरेज रूट या स्टेम है, उस केस में लीफ या ब्रांचेस सिंक हो सकते हैं. लाइक इन केस ऑफ बाइनियल्स लाइक रेफेनस सेटिवस, जो मूली होती है, ठीक है, या जो आपका रेडिश है या कैरेट है, उस केस में क्या होता है, वो बाइनियल है, फर्स्ट सीजन में स्टोरेज रूट या स्टोरेज स्टेम जैसे पोटैटो, वो स्टोर करते हैं फूड को. तो यंग लीव्स या डेवलपिंग लीव्स को भी फूड की जो है रिक्वायरमेंट होती है. उस टाइम पर सोर्स हो सकते हैं रूट या स्टेम और लीफ हो सकते हैं सिंक. बट जनरली एक जो मेजर बात की जाए तो सिंक जो होता है वो रूट और स्टेम, और लीफ जो होता है वो सोर्स. तो दोनों तरह के केसेस पाए जा सकते हैं. लीफ कैन ऑल्सो एक्ट एज सिंक एंड मेजरली दे आर द सोर्स बिकॉज दे आर फोटोसिंथेटिक. लीफ जो होते हैं वो फोटोसिंथेटिक होते हैं. सो शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट, दैट इज द फ्लोएम लोडिंग. इसको शॉर्ट डिस्टेंस इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ड्यूरिंग द लीफ एनाटॉमी, सपोज दिस इज द लीफ एनाटॉमी, दिस इज द लीफ, इट इज हैविंग अपर एपिडर्मिस, इट इज हैविंग लोअर एपिडर्मिस, it will having the vascular tissues like xylem and phloem. Here I am only showing the phloem. Suppose these are the sieve tube cells. Suppose this is the phloem or sieve tube cells. Because the loading is concerned with the loading inside the sieve tube cells. Outside there are mesophyll cells which are continuously preparing the food in presence of light. So that food which is prepared in the mesophyll cells, it start translocating. यहां से मूव करना स्टार्ट करता है फ्रॉम वन मेसोफिल सेल टू अनदर मेसोफिल सेल और अप टू द नियरर मेसोफिल सेल एंड फाइनली लोडेड इनसाइड द सीव ट्यूब ऑफ द फ्लोएम, फ्लोएम ऑफ लीफ. लीफ के फ्लोएम में फूड लोड हो जाता है फाइनली, क्योंकि लीफ का फ्लोएम अटैच है स्टेम के फ्लोएम से या रूट के फ्लोएम से, क्योंकि फ्लोएम का पूरा नेटवर्क है. सो वंस द फूड इज लोडेड इनसाइड द लीफ फ्लोएम, दैट कुड बी ट्रांसलोकेट डाउनस्ट्रीम up to the all parts of plant. So translocation to kahin tak bhi ja sakta hai, food bahut dur tak jata hai, isliye wo long distance transport hai. Jabki loading jo hai, loading keval ek short distance transport hai because mesophyll cell of leaf itself, khud leaf ke mesophyll cell se leaf ke phloem mein hi food load ho raha hai. So it is short distance transport. Translocation is long distance. Translocation mein beech beech mein unloading hoti rehti hai kyunki phloem mein continuously food beh raha hai. Maan lijiye stem ke epidermis cells ko food ki requirement hai. क्योंकि फूड ही एनर्जी है, हर एक सेल को एनर्जी चाहिए. तो जैसे जैसे ट्रांसलोकेशन हो रहा है फूड का फ्लोएम के थ्रू, साथ ही साथ अनलोडिंग भी होती जाती है अदर सेल्स में. तो ये जो अनलोडिंग होती है, दैट अनलोडिंग इज आल्सो अ शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट. किसी एक पर्टिकुलर लेवल पर अनलोडिंग जहां हो रही है वो भी एक तरह का शॉर्ट डिस्टेंस है, लेकिन ट्रांसलोकेशन जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट है. सेकेंड थिंग, शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट या लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में, लोडिंग में या अनलोडिंग में, फूड जो पाथवे चूज करता है, जिस तरह से वाटर एपोप्लास्टिकली भी जा सकते थे सेल टू सेल, एक सेल से दूसरी सेल में सेल वॉल एरिया से भी जा सकते थे, प्लस इंटरसेलुलर स्पेस, सॉरी जो प्लाज्मोडेसमेट है उसके थ्रू भी जा सकते थे. सो द पाथवे ऑफ फूड ट्रांसलोकेशन कुड बी बोथ एपोप्लास्टिक एज वेल एज सिम्प्लास्टिक. एक सेल से दूसरे सेल में जब ट्रांसलोकेट हो रहा है ड्यूरिंग लोडिंग और अनलोडिंग ओनली, नॉट ट्रांसलोकेशन. ट्रांसलोकेशन में तो सेल टू सेल की जरूरत ही नहीं है, ट्रांसलोकेशन में तो सीव ट्यूब टू सीव ट्यूब जाएगा, यानी फ्लोएम ऑफ लीफ विल ट्रांसलोकेट फूड फ्रॉम फ्लोएम ऑफ लीफ टू द फ्लोएम ऑफ स्टेम एंड फ्लोएम टू द रूट. तो ट्रांसलोकेशन वर्ड में एपोप्लास्टिक या सिम्प्लास्टिक कुछ भी नहीं है. लोडिंग और अनलोडिंग में, यानी एक सेल से दूसरे सेल में जब फूड जा रहा है तो बोथ एपोप्लास्टिकली एज वेल एज सिम्प्लास्टिकली जा सकता है. सेकेंड थिंग, लोडिंग एंड अनलोडिंग एक्टिव ट्रांसपोर्ट होते हैं, यानी एक सेल से दूसरे सेल में जब फूड जा रहा है लोड हो रहा है, दैट ट्रांसपोर्ट इज एक्टिव ट्रांसपोर्ट एंड दैट रिक्वायर एटीपी. ट्रांसलोकेशन इज पैसिव, बी रिमेंबर, ट्रांसलोकेशन इज पैसिव, क्योंकि फ्लोएम से फ्लोएम में, लीफ के फ्लोएम से स्टेम के फ्लोएम में फूड अपने आप जाता है. वो ड्राइविंग फोर्स अभी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट, अभी वीडियो इसी टॉपिक में, इसी वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक में, कि ट्रांसलोकेशन होता कैसे है. बट दिस इज एक्टिव प्रोसेस, लोडिंग एंड अनलोडिंग आर एक्टिव प्रोसेस, दे रिक्वायर एटीपी. ट्रांसलोकेशन, एक बार फ्लोएम में लोड हो गया फूड तो उसका एक जगह से दूसरी जगह पे जाना फ्रॉम लीफ टू स्टेम, दैट इज पैसिव, मास फ्लो के थ्रू जाता है. अभी मास फ्लो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है.
यहाँ कोई भी एनर्जी नहीं चाहिए, मास फ्लो से अपने आप चले जाएगा, बट ट्रांसलोकेशन में बीच बीच में अनलोडिंग होती रहेगी, तो वो अनलोडिंग कैसी रहेगी, एक्टिव रहेगी, और बोथ पाथवेज को, लोडिंग एंड अनलोडिंग, बोथ पाथवेज को अडॉप्ट कर सकती है, एपोप्लास्ट एज वेल एज दी सिम्प्लास्ट, यानी एक सेल से जब दूसरी सेल में अनलोड हो रहा है फूड, तो वो प्लाज्मोडेस्माटा के थ्रू भी अनलोड हो सकता है, लोड हो सकता है, या एपोप्लास्टिकली सेल वॉल टू सेल वॉल भी लोडिंग या अनलोडिंग हो सकती है. तो लोडिंग अनलोडिंग एक्टिव प्रोसेस है, ट्रांसलोकेशन जो है वो पैसिव प्रोसेस है. दिस इज द फ्लोएम, लोडिंग सोर्स से फ्लोएम में आ जाना, ठीक है, लीफ के फ्लोएम में, दिस इज अ शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट. अनलोडिंग जो होती है वो ट्रांसलोकेशन के साथ साथ होती है, फूड ट्रांसलोकेट करता रहता है फ्रॉम लीफ टू द स्टेम और टू द रूट, एंड साथ ही साथ अनलोडिंग होती रहती है, which is also an active process. Now we will discuss the translocation of phloem, the actual concept. कि translocation होता कैसे है phloem के अंदर, which is a passive process that we will discuss. Once the food will be loaded into the phloem, okay, the phloem will be rich in food or rich in solutes. एक बार जब लोडिंग हो जाती है फूड की फ्लोएम के अंदर, तो वो सॉल्यूट्स से क्या होगा, रिच हो जाएगा. लोडिंग इज एक्टिव प्रोसेस, ठीक है. लीफ की अगर हम बात करें, मान लीजिए दिस इज अ लीफ, तो लीफ में मेसोफिल सेल से फूड आ चुका है, मेसोफिल सेल में ही फूड ग्लूकोज की फॉर्म में सिंथेसाइज हुआ था, वहीं वो सुक्रोज फॉर्म में कन्वर्ट हो गया था, ठीक है. तो मेसोफिल सेल से कन्वर्टेड इनटू सुक्रोज, मेसोफिल सेल में ही ग्लूकोज जो है वो सुक्रोज में कन्वर्ट हो जाता है. सुक्रोज एपोप्लास्टिक या सिम्प्लास्टिक वे से होता हुआ फाइनली पहुंचता है कंपेनियन सेल्स के पास फ्लोएम में. कंपेनियन सेल्स लोडिंग के थ्रू फाइनली लोड करा देते हैं सुक्रोज को फ्लोएम के अंदर. नाउ दिस फ्लोएम इज नॉट हैविंग वाटर, ऑल्दो इट इज हैविंग सॉल्यूट्स, सो इट इज कैपेबल ऑफ गेनिंग वाटर फ्रॉम द सराउंडिंग सेल्स, दैट इज द जाइलम. इसी के सराउंडिंग में जाइलम सेल्स है. हम जानते हैं वेस्कुलर बंडल्स होते हैं, चाहे लीफ हो, चाहे स्टेम हो या रूट हो, सबके अंदर वेस्कुलर बंडल्स में जाइलम सेंटर की तरफ होता है, फ्लोएम होता है, बीच में कैम्बियम. कैम्बियम नहीं भी है तो क्लोज वेस्कुलर बंडल हो सकते हैं, है तो ओपन वेस्कुलर बंडल, या मैंने एक ओपन वेस्कुलर बंडल दिखाया है. तो सराउंडिंग सेल से वाटर लेकर, एक्वायरिंग द वाटर फ्रॉम द सराउंडिंग सेल, इट विल हैविंग द वाटर, फ्लोएम के अंदर जो है वाटर आ जाता है. सॉल्यूट्स आर सुक्रोज, सो उस वाटर के साथ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जनरेट होता है. पानी अंदर आने से टर्गर प्रेशर लगता है वॉल्स पर. Due to that hydrostatic pressure, the solutes starts transporting. Solute या sucrose जो है वो पानी acquire करके surrounding cell से बहुत तेजी से बहने लगता है phloem के अंदर. इसको बोलते हैं mass flow. Okay, this is called mass flow. Means the phloem translocation. Food का जो translocation होता है वो पानी के साथ होता है, with water होता है. अगर water नहीं होता तो ये solute particles पता नहीं कितना महीना या कितने साल लग जाते इसको downward root तक पहुंचने के लिए. बिकॉज सिंपल डिफ्यूजन या किसी भी चीज के थ्रू इनका ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाता. अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग थ्योरीज दिए थे. किसी ने कहा सिंपल डिफ्यूजन से ही फूड चला जाता है, जो रिजेक्टेड है, ठीक है. किसी ने कहा प्रोटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग से, कि सेल जो होती है उसका प्रोटोप्लाज्म स्ट्रीम करता है, ठीक है, घूमता रहता है. ऑल्दो सेल डायनेमिक होती है, प्रोटोप्लाज्म भी डायनेमिक है, स्ट्रीम भी करता है, बट वो फोर्स इतना कैपेबल नहीं है कि वो ग्लूकोज को या सुक्रोज को एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसपोर्ट कर सके. सेकेंड थिंग, सेम ट्यूब के अंदर प्रोटोप्लाज्म का कंटेंट भी बहुत कम होता है. तो ये सारे थ्योरीज रिजेक्टेड थे. एक्चुअल थ्योरी जो एक्सेप्टेड है वो है मास फ्लो थ्योरी, जिसके अकॉर्डिंग पानी लेकर सराउंडिंग जाइलम सेल से वाटर लेकर, वाटर क्यों आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पानी बहुत कम है, यहाँ सॉल्यूट कंसेंट्रेशन बहुत ज्यादा है, यहाँ पर सुक्रोज है, ऑल्दो वो डिसॉल्व्ड नहीं है पानी के अंदर, बट स्टिल यहाँ पानी है भी नहीं. तो पानी की कंसेंट्रेशन बहुत ज्यादा कम थी फ्लोएम में, इसीलिए सराउंडिंग सेल से वाटर आया थ्रू द कैम्बियम, और इफ कैम्बियम इज नॉट प्रेजेंट देन इट्स ओके. जाइलम के थ्रू डायरेक्टली पानी आ गया किसमें, सराउंडिंग फ्लोएम सेल्स में, सीव ट्यूब्स में, और वो फाइनली जो है ट्रांसलोकेट करता रहा फूड को. ट्रांसलोकेशन होता रहेगा लीव से स्टेम में, स्टेम से रूट में. इस तरह से ये डिसॉल्व्ड सॉल्यूट्स या डिसॉल्व्ड जो सुक्रोज है फ्लोएम के अंदर, वो धीरे धीरे ट्रांसलोकेट होता रहेगा रूट तक. जहां जहां पे जरूरत है वहां पर अनलोडिंग होती रहेगी. मान लीजिए स्टेम में फूड की जरूरत है, और ऑफकोर्स है ही, क्योंकि स्टेम को भी एनर्जी चाहिए. तो जितना भी फूड लेकर चले थे लीव से, वो रूट तक पहुंचते पहुंचते धीरे धीरे कम होता जाता है, और फाइनली एग्जॉस्ट हो जाता है. एग्जॉस्ट क्यों होगा रूट तक पहुंचे पहुंचते, बिकॉज रूट की लास्ट सेल तक जाते जाते ऑलमोस्ट सारा फूड जो है वो अनलोड हो चुका है. तो बीच बीच में अनलोडिंग भी होता रहता है. लोडिंग का मतलब मेसोफिल सेल से लीफ के फ्लोएम के सीव ट्यूब्स तक फूड आ चुका है. और ट्रांसलोकेशन जो होता है वो मास फ्लो से होता है. मास फ्लो के बारे में बताया था एक साइंटिस्ट अर्नेस्ट मंच ने इन 1930.
एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू उन्होंने बताया था, जिसको मंच मास फ्लो मॉडल बोलते हैं. दिस इज द करेक्ट मॉडल विच एक्सप्लेन्स द ट्रांसलोकेशन इन फ्लोएम. ट्रांसलोकेशन अब हम जानते हैं वाटर के साथ होता है विद द हेल्प ऑफ वाटर. और वाटर कहां से आता है? फ्रॉम जाइलम. जैसे ही वाटर आता है उस पाइप में, उस ट्यूब में, वाटर आते ही सॉल्यूट जो वहां पर ऑलरेडी थे लोडिंग के थ्रू आ चुके थे वो बहने लगते हैं और फूड बहता रहता है कंटिन्यूअसली फ्लोएम में और ट्रांसलोकेट होता रहता है फ्रॉम लीफ टू द अदर पार्ट्स और फ्रॉम सोर्स टू द सिंक ऑर्गन्स. उस मॉडल को हम समझते हैं जो अर्नेस्ट मंच ने दिया था. उन्होंने दो ऑस्मोस्कोप लिए थे, या दो प्लांट सेल्स से हम इनको कंपेयर कर सकते हैं, दो ऑर्गन से कंपेयर कर सकते हैं. इनको उन्होंने अटैच किया दो ट्यूब से. दिस इज वन ट्यूब एंड दिस इज द अनदर ट्यूब. इनको आप ओपन कंसीडर करें ट्यूब्स को. एक ये ट्यूब है ट्यूब वाई, एक ये ट्यूब है ट्यूब जेड. दिस इज द वन ट्यूब कंप्लीट. ओके, इस ट्यूब को उन्होंने कैपिलरी ट्यूब नाम दिया, ट्यूब जेड को, बिकॉज इसमें पानी अगर जा सकता है कैपिलरी एक्शन से ही जा सकता है. और ये एक नॉर्मल ट्यूब है ट्यूब वाई. दिस इज वन ऑस्मोस्कोप दैट वाज ए, दिस इज द अनदर ऑस्मोस्कोप दैट वाज बी. ए को उन्होंने वाटर लॉज्ड कर दिया, यानी ए के अंदर पानी बहुत ज्यादा है, सॉल्यूट्स बहुत कम है, जबकि बी में सॉल्यूट्स बहुत ज्यादा है और पानी कम है, वाटर इज वेरी लेस. सो अकॉर्डिंग टू देम और अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ ऑस्मोसिस द वाटर इज हाई इन द ए. सो वाटर स्टार्ट्स मूविंग फ्रॉम ए टू बी. पानी जितना भी एक्सेस है वो ट्यूब वाई के थ्रू ट्रांसपोर्ट होने लगता है बी के अंदर. ठीक है, ट्रांसपोर्ट ये रहेगा फ्रॉम हाई कंसेंट्रेशन टू लो कंसेंट्रेशन. वाटर मूव फ्रॉम दियर हायर वाटर पोटेंशियल और हायर कंसेंट्रेशन टू द लोअर कंसेंट्रेशन. वाटर स्टार्ट्स मूविंग फ्रॉम द ट्यूब वाई. जैसे ही वाटर आने लगता है बी के अंदर तो सॉल्यूट्स जो डिजोल्व नहीं हो पा रहे, बिकॉज दीज सॉल्यूट्स आर कंपेरेबल टू सुक्रोज, वो सॉल्यूट्स जो डिजोल्व नहीं हो पा रहे, अभी हम इसको चाहे सुक्रोज ना भी कहें, तो वो डिस्प्लेस होने लगते हैं और वो डिस्प्लेस होकर ट्यूब वाई के थ्रू पहुंचते हैं कहां पर? ट्यूब ए में. यहां पर आते रहते हैं तो जो आपका सॉल्यूट्स हैं वो ट्रांसलोकेट होते हैं ट्यूब जेड के थ्रू, सॉरी ट्यूब जेड नॉट वाई, और वाटर जो ट्रांसलोकेट हो रहा है वो ट्यूब वाई के थ्रू. और कब तक ट्रांसलोकेट होंगे? जब तक इक्विलिब्रियम अचीव ना हो जाए दोनों. तो इसको उन्होंने कंपेयर किया प्लांट के साथ. ए देखिए ऐसा ऑर्गन है जहां पानी बहुत ज्यादा है सॉल्यूट बहुत कम, तो वो है रूट. रूट में वाटर बहुत ज्यादा है क्योंकि वो सॉइल के कॉन्टेक्ट में है, और सॉल्यूट्स कम है क्योंकि उसके पास बहुत कम सॉल्यूट्स पहुंच पाते हैं लीव से. बी को आप कंपेयर कर सकते हैं लीव से, जहां सॉल्यूट्स बहुत ज्यादा है फोटोसिंथेसिस की वजह से और पानी बहुत कम है क्योंकि ऑलरेडी वहां पर फोटोसिंथेसिस हो रहा है, पानी यूज हो रहा है. दूसरा, वहां ट्रांसपिरेशन हो रहा है कंटिन्यूअसली, तो पानी जो है वो उड़ता जा रहा है एटमोसफियर में. अब देखिए कंपेरिजन जो उन्होंने किया, तो रूट से पानी अपने आप जा रहा है कहां पर? लीफ की तरफ, ट्यूब वाई के थ्रू. तो ट्यूब वाई जो है दैट इज जाइलम. ऐसा कौन सा टिश्यू है जो अपने आप पानी को ले जाता है? दैट इज द जाइलम. और ट्यूब जेड जो है उसको कंपेयर किया फ्लोएम से. ऐसा कौन सा टिश्यू है जो लीफ से फूड को लेकर जाता है रूट में? तो वो टिश्यू होता है फ्लोएम. तो देखिए यहाँ एक्चुअल मैकेनिज्म पता चल रहा है कैसे फूड जा रहा है. फूड अपने आप नहीं जा पा रहा, फूड जा रहा है पानी के साथ. जैसे जैसे एक्सेस ऑफ वाटर आया तो ये सॉल्यूट्स डिस्प्लेस होकर, ठीक है, वो एक्सेस पानी जो यहाँ पर आ जाएगा वो डिस्प्लेस करेगा सॉल्यूट्स को और लेकर जाएगा कहाँ? ट्यूब ए में, यानी रूट में, सिंक की तरफ. तो सोर्स से सिंक में ट्यूब जेड दैट इज फ्लोएम, फ्लोएम के थ्रू फूड जाता है और इस हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर या वाटर की वजह से जाता है. यही जो है मंच ने, अर्नेस्ट मंच, उन्होंने जो है स्टेट किया था. इसे मंच मास फ्लो थ्योरी भी कहते हैं. सो दिस वाज द थ्योरी ऑफ मंच विच एक्चुअली एक्सप्लेन्स द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलोकेशन इन द फ्लोएम. तो ट्रांसलोकेशन का मैकेनिज्म क्या है ये भी हमने पढ़ लिया है. बाई डायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट है, पी प्रोटीन क्या है, कैलोज प्रोटीन क्या है, लोडिंग क्या है, अनलोडिंग क्या है. अब मैकेनिज्म पढ़ते हैं हम लोडिंग और अनलोडिंग का. एपोप्लास्टिकली और सिम्प्लास्टिकली दोनों हो सकता है, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. यहां पर हम रियल ट्रांसपोर्टर्स या एक्टिव ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे कि लोडिंग हो कैसे रही है. ठीक है, वी आर टेकिंग कंपेनियन सेल्स. मान लीजिए ये सीव ट्यूब सेल है, यहां बगल में कंपेनियन सेल्स हैं. एपोप्लास्टिकली या सिम्प्लास्टिकली कैसे भी फूड आए, कंपेनियन सेल्स तक आ चुका. कहां से? मीजोफिल सेल्स से. ठीक है, फाइनली कंपेनियन सेल्स के पास जब फूड है वो है सुक्रोज की फॉर्म में.
ये सेल वन मान लेता हूं, ये सेल टू, कंपेनियन सेल जो है वो सेल टू है और सेल वन जो है वो सीव ट्यूब सेल है। अब होता क्या है कि सीव ट्यूब सेल, सेल वन और सेल टू इस तरह से दिखा देता हूं, ठीक है। ये जो सेल है सेल वन, ये अपने प्रोटॉन्स को बाहर भेजती है सेल टू के पास एटीपी खर्च करके, यानी सीव ट्यूब सेल अपना एटीपी खर्च करेगी, ठीक है। ये सेल वन है मान लीजिए इधर, ये सेल टू है, तो यहां से प्रोटोन ट्रांसपोर्टर के बाहर थ्रू बाहर जाता है। जब प्रोटॉन्स बाहर जा रहे हैं तो यहां पर एटीपी खर्च हुआ, ये प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट हुआ। अब यहां प्रोटॉन आ गया और सेल टू में सुक्रोज भी है, ठीक है, तो एक और ट्रांसपोर्टर, यहां पर एक ट्रांसपोर्टर प्रेजेंट है। देखिए कैरियर प्रोटीन है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं, ट्रांसपोर्टर है सारे। यहां एक ट्रांसपोर्टर है प्रोटॉन सुक्रोज ट्रांसपोर्टर। सुक्रोज अपने आप नहीं जा सकता सीव ट्यूब सेल के अंदर, इसलिए पैसिव ट्रांसपोर्ट नहीं है, हमेशा एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, लोडिंग, फाइनल जो लोडिंग है आपका। तो ये जो सुक्रोज है ये इस प्रोटॉन की हेल्प से, ट्रांसपोर्टर है एच पॉजिटिव सुक्रोज ट्रांसपोर्टर, तो ये प्रोटॉन जो बाहर आया था एटीपी खर्च करके, इसने एक ग्रेडियंट जनरेट कर दिया, वो ग्रेडियंट प्रोटॉन जो है और सुक्रोज को दोनों को अंदर ले जाएगा एक साथ, सिम पोर्ट होगा। सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट है क्योंकि यहाँ एटीपी जो है वो पहले खर्च किया जा चुका, प्रोटॉन जब बाहर आया था तब एटीपी खर्च हुआ था, अब ये प्रोटॉन जब बाहर आ गया तो ग्रेडियंट जनरेट हो गया, प्रोटॉन वापिस अंदर जाना चाहेगा तो अब एटीपी खर्च नहीं हो रहा, ये सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट है और सिम पोर्ट है क्योंकि दो चीजें एक साथ अंदर जा रही हैं, प्रोटॉन भी और सुक्रोज भी। तो सुक्रोज जो है फाइनली लोड होता है सीव ट्यूब के अंदर विद द हेल्प ऑफ दिस ट्रांसपोर्टर, प्रोटॉन सुक्रोज ट्रांसपोर्टर, दिस इज अ सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट एंड अ सिम पोर्ट। दो चीजें जब एक साथ जाती है सिम पोर्ट कहलाता है, एक जाती है एक बाहर जाती, अपोजिट डायरेक्शन में अंदर जाती है, एक दूसरी बाहर, तो ये एंटी पोर्ट कहलाता है, एक बार में एक ही चीज जाती तो यूनिपोर्ट कहलाता। तो सबसे पहले प्रोटॉन्स बाहर जाते हैं एक्टिवली एटीपी खर्च करके, फिर वो प्रोटॉन ग्रेडियंट के थ्रू सुक्रोज को भी अंदर ले आते हैं, इस तरह से फाइनली लोडिंग होती है, विच इज द एक्टिव प्रोसेस। अब जैसे ही लोडिंग हो गई फूड की, तो यहां मास फ्लो थ्योरी के अकॉर्डिंग वाटर आएगा सराउंडिंग सेल से और फूड ट्रांसलोकेशन स्टार्ट कर देगा, सीव ट्यूब टू सीव ट्यूब जाता रहेगा। ये तो अभी तक लीफ था, सारा काम लीफ में हो रहा है, लोडिंग अनलोडिंग कहीं भी हो सकती है। मान लीजिए ये स्टेम का फ्लो है मैं अब, ठीक है, और बाहर स्टेम की एपिडर्मल सेल्स हैं, मान लीजिए ये स्टेम की कॉर्टिकल सेल्स है कॉर्टेक्स की, और ये स्टेम का फ्लोएम है, इतना स्टेम के फ्लोएम में फूड आए जा रहा था ट्रांसलोकेशन से लीफ के थ्रू, लीफ में से। अब ये फूड जो इसके अंदर बह रहा है विद द हेल्प ऑफ वाटर, द फूड एंड द वाटर एज वेल, इसमें से फूड को ट्रांसलोकेट कराना है बाहर, तो ये चीज कहलाएगी अनलोडिंग। अनलोडिंग भी सिमिलरली एक्टिव है, यहां भी क्या होगा पहले अब यहां पर उल्टा काम होगा, यहां कॉर्टेक्स सेल्स के प्रोटॉन्स अंदर चले जाएंगे, प्रोटॉन चले गए सीव ट्यूब सेल में एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू, वहां पर सुक्रोज भी है, तो फिर से वही ट्रांसपोर्टर प्रोटॉन सुक्रोज ट्रांसपोर्टर बाहर ले आएगा उस सुक्रोज को कॉर्टिकल सेल्स में, और कॉर्टेक्स सेल्स को भी फूड मिल जाएगा। यहां से फिर एपोप्लास्टिकली या सिम्प्लास्टिकली एक सेल से दूसरे सेल में फूड जाता रहेगा, वो जो सुक्रोज है वो जाता रहेगा। तो लोडिंग एंड अनलोडिंग बोथ आर एक्टिव प्रोसेस एंड मीडिएटेड बाय दिस प्रोटॉन सुक्रोज ट्रांसपोर्टर्स, ओके। सो द प्रोटॉन ट्रांसफर आउटसाइड बाय द एटीपी बाय द एक्सपेंडिचर ऑफ एटीपी एंड दिस प्रोटॉन हेल्प्स द सुक्रोज टू गेट इनसाइड और आउटसाइड ऑफ द सीव ट्यूब सेल व्हिच इज कॉल्ड लोडिंग एंड अनलोडिंग रिस्पेक्टिवली। सो दिस वाज द ट्रांसलोकेशन इन फ्लोएम। सो क्विकली आई एम समराइजिंग द थिंग्स एंड सिंक कांसेप्ट। द सोर्स ट्रांसफर द फूड टू द सिंक वाया टिश्यू दैट इज फ्लोएम। Once the thing gets inside the phloem, this is called loading or the short distance transport. The phloem translocate the things or the food. During the translocation, there may be unloading also. Translocation mein unloading bhi ho sakti hai. Translocation was passive and through the mass flow. Pani ke saath flow hota hai. Aur unloading jo hai wo again active process hai. Loading bhi active process hai. लोडिंग में भी फ्लोएम तक फूड आने से पहले इंटरमीडियरी सेल्स में खुद यूज भी किया जा सकता है या कन्वर्ट भी हो सकता है। पॉलीमर ट्रैपिंग मॉडल किसी और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सुक्रोज जो होता है जो कि मेसोफिल सेल में सुक्रोज में कन्वर्ट हो चुका ग्लूकोज, दैट सुक्रोज में ऑल्सो गेट कन्वर्टेड इनटू द अदर टाइप ऑफ शुगर्स व्हिच मे बी यूटिलाइज्ड बाय द इंटरमीडियरी सेल्स। मेसोफिल सेल से मेसोफिल सेल में जब फूड जा रहा है तो वो यूज भी किया जा सकता है खुद सेल से। सो दैट इज अनदर मॉडल, पॉलीमर ट्रैपिंग मॉडल। और इन अ सिंपल वे दिस सुक्रोज इज लोडेड इनसाइड द फ्लोएम from where it is translocated to the other parts of plant where the food is needed, which is called the translocation and done by the mass flow.
दिस इज ऑल अबाउट द ट्रांसलोकेशन इन फ्लोएम.